हाँ भाइयों बहनों, हर जिले और शहर में टहलका मचाने के बाद अब आपके गांव में आ गए हैं डीजे लाइन के बेताज बादशाह सौभाग्य डीजे चक भुनगापुर वाले। तो चलिए शुरू करते हैं एक धमाकेदार साउंड टेस्टिंग। धन्यवाद। दुर्गेश नाइक। चीन दबाक डम डम। चीन दबाक डम डम। AS चीन दबाक डम डम। चीन दबाक डम डम। AS चीन दबाक डम डम। हम सबका मकसद एक ही है, जेल की जिंदगी से छुटकारा। और हम सबका दुश्मन भी एक ही है, जिसकी वजह से आज हम यहाँ हैं। दुर्गेश नाइक। चीन दबाक डम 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 डम। हाँ चीन दबाक डम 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 डम। AS तुम्हारा मतलब चीन दबाक डम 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 डम। चीन दबाक डम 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 डम। हाँ चीन दबाक डम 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 डम। चीन दबाक डम डम। तुम्हारा मतलब चीन